खट्टी मीठी टमाटर की चटनी और मज़ेदार अचार बन के तैयार है। हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। फ्रेंड्स, आज मैं दो तरह की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये दोनों रेसिपी बनाने में बहुत इजी है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आज मैं बनाने वाली हूँ टमाटर की चटनी, साथ में बनाएंगे लाल मिर्च का अचार। और सिंपल से खाने का स्वाद भी बढ़ा देती है, या फिर आप इसे सिंपल से पराठे के साथ खाइए, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं खट्टी मीठी टमाटर की चटनी और मज़ेदार लाल मिर्च का अचार।
टमाटर की खट्टी मीठी चटनी और मजेदार अचार। इसे आप सिंपल से खाने के साथ खाइए, नहीं तो पराठे के साथ खाइए, खाने का स्वाद और भी बढ़ा देता है। और आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बाय फ्रेंड्स।